Hello everyone, this is me Ansari Shabnam and you are watching All About Teaching. So today I'm back with Maths Olympiad Preparation Class, Class 6 IMO. Since our exams are approaching, you have already filled the form and we need some preparations, isn't it? So let's move. Chapter 1 is Knowing Our Numbers. Here there will be 30 questions divided into 3 categories: mathematical reasoning, everyday mathematics and achiever section. If you have a book, you can refer to that and go through the questions. Let us move to the questions now. If there is any extra questions or a different question in your book, you want the answer, you can mail me. My email address will be given in the description box. Wahan par check karo and mail that. If it's a different one, definitely I will shoot a small video, or in some other video I will tag and I will try to answer the question. See, the first question is 7268 minus 2427, estimate to the nearest 100. What is said to find the difference? Let us then subtract the numbers are 7268 minus 2427. If you subtract the number, you are going to get 4841 तो हमारा सब्ट्रैक करने के बाद आया है. इसमें कहा गया एस्टिमेट टू द नियरेस्ट 100. एस्टिमेट टू द नियरेस्ट 100, 100 पे 8 है. अगर हम इसको एस्टिमेट करें तो लुक एट द नेक्स्ट प्लेस हैज 4. इफ द नंबर हैज 4 और लेस, द नंबर्स विल बिकम 00 एंड द डिजिट्स बिहाइंड विल रिमेन द सेम. If the number here will be more than 5 or more than 5 here, 4 ki jagah pe agar 5 or more than 5 raha, to number will increase by 1 and the numbers behind will remain the same. To yahan par hamara answer aayega 4800, that is option A. Option A is correct here. Let us move to the next question. Number 2, find the difference between the place value of 2 5s. Place value of 2 5, 1 5 hai 50,000 aur dusra 5 hai, 1 5 hai 50,000 aur dusra 5 hai 50. If you subtract the number, tell me what are you going to get? 9 9 and 4. 49950. So 49950 is option C. I can see option C is 49950. Now let's move to the next one. Next question is, what is the number 4,600,050 written in expanded form? Okay, expanded form mein hai. To 4 billion plus 600,000. So 600,000 wali place agar hum dekhe, here you will get 600,000. Here kahan gaya? 600,000 plus 50. So option A. Because 4 billion to hamara A, B, C, tino mein 4 billion dikha raha hai. Just the difference is ki kahin 60,000 hai, kahin 650,000 hai, kahin 600,000 hai. To jo hame number exactly kaha gaya hai, wo beech wale number mein thoda sa change aa raha hai. That is 600,000 plus 50. To option A hamara yahan correct ho gaya. Mudte hain next question ki taraf. That is the numeral value, numeral numbers. When a numeral number of a greater of a smaller value is put between two numbers of greater value. Agar ek chote number ko ek, suppose ki number ek x hai, ek v hai aur iske beech mein humne I ko put kar diya. So what happened? It is subtracted from the numeral of its what?
कहाँ से इसको सब्ट्रैक्ट किया जाता है, ये जो 1 है दैट विल बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम 5, तो ये 14 बन जाता है, दैट इज x, x इज 10 और एंड दिस इज 14, इजंट इट। ये हमारे राइट साइड वाला, राइट साइड वाला जो नंबर है ये राइट में है, सो जो राइट साइड वाला जो न्यूमरल था उसे सब्ट्रैक्ट किया गया, राइट वाले न्यूमरल से सब्ट्रैक्ट किया गया, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 5, द डिफरेंस ऑफ अ ग्रेटेस्ट 6 डिजिट नंबर एंड स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है। ग्रेटेस्ट 6 डिजिट नंबर के लिए क्या करोगे, लिखो ना 9 times 6 times 9, ग्रेटेस्ट 6 डिजिट नंबर, सॉरी दिस इज 9, एंड द स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर का डिफरेंस, स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर का डिफरेंस, अगर हम इनका डिफरेंस निकालने जाएंगे तो क्या होगा, टेल मी विच ऑप्शन, 998999 दैट इज ऑप्शन बी, 9,98,999। क्वेश्चन 6, द लार्जेस्ट फूड, ओके लेट मी टेल यू दैट आई एम यूजिंग बुक MTG पब्लिकेशन, MTG पब्लिकेशन का मैं बुक यूज़ कर रही हूँ और ये बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, इट इज़ माई पर्सनल चॉइस और डेफिनेटली मुझे पसंद है ये, इसके जो क्वेश्चन होते हैं ना काफ़ी अच्छे होते हैं करने के लिए, तो अभी तक तो मैंने यही यूज़ किया हुआ है, कोई और अदर पब्लिकेशन मैंने ट्राई नहीं किया है, ऑनलाइन देखा है बट आई फाइंड MTG बेटर, इफ़ यू हैव एनी अदर पब्लिकेशन यू कैन शेयर विथ मी। सो लेट्स कम बैक टू क्वेश्चन 6, द लार्जेस्ट 4 डिजिट नंबर एंड स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर फॉर्म्ड बाय यूजिंग द डिजिट्स, दीज आर द डिजिट्स दैट वी आर गोइंग टू यूज, 4037, ये डिजिट्स को यूज करना है, ईच डिजिट यूज ओनली वंस, नो रेपिटेशन इज अलाउड, तो लार्जेस्ट 4 डिजिट नंबर क्या बनेगा, 7430 और स्मॉलेस्ट वाला बनेगा 3047, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी में मुझे सेम नंबर दिख रहा है जो मुझे मेरा जो आंसर आया, इजंट इट। चलो तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 7, लगता है चैप्टर 1 इजी, इजंट इट, इजी लग रहा है। कॉमास आर इंसर्टेड इन अ नंबर, ये बुक में एज इट इज़ दिया हुआ है कि कॉमास कहाँ इंसर्ट करते हैं, कॉमास एवरी पीरियड के बाद में इंसर्ट किया जाता है, एक पीरियड ख़त्म हुआ, वंस का पीरियड ख़त्म हुआ कॉमा लगाया, थाउजेंड्स का पीरियड ख़त्म हुआ कॉमा लगाया, लैक का पीरियड ख़त्म हुआ कॉमा लगाया, तो पीरियड पे हम कॉमा को यूज़ करते हैं। मेडिसिन इज पैक्ड इन बॉक्स Each weighing 4 kg 500 grams, how many such boxes can be loaded in a van which cannot carry beyond 800 kg? Okay, तो total weight कितना है, total weight है 800 kg और हमें बताना है कि कितने boxes carry कर सकता है, तो total weight divided by weight of one box that is 4.5 kg, अगर इसे हम डिवाइड करें आर आंसर विल बी अप्रॉक्सीमेटली 177, ऑप्शन ए। टोटल वेट जो वो कैरी कर सकता है वैन, उसमें से एक बॉक्स का वेट को हम डिवाइड करेंगे, जो भी नंबर आएगा दैट विल बी द नंबर ऑफ बॉक्स कैन बी लोडेड बाय द वैन, आंसर विल बी 177। आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग, आई एम नॉट टू फास्ट, अगर मैं थोड़ा फास्ट जा रही हूँ तो स्लो कर लो, बिकॉज दिस इज़ वॉट माई स्पीड इज़, आई कांट हेल्प आउट, ठीक है, यही मेरा स्पीड है और ऐसा ही बना रहता है, इवन दो अगर मैं ट्राई भी करूँ कि थोड़ा स्लो हो जाऊँ तो इन बिटवीन वो फास्ट हो ही जाता है। दिस नंबर पेन आ जाओ, दिस नंबर कैन बी रिटर्न इन इंटरनेशनल में कॉमा लगा लेते हैं, 3 के बाद कॉमा, अब क्या नंबर हमारा रीड हो रहा है, 826 मिलियन कहाँ लिखा हुआ, ये तो लैक है, करोड़ है, नन ऑफ दीज है, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, बचा तो यही सिर्फ
826,315,269 ऑप्शन ए इज करेक्ट. ऑप्शन ए. बी सी आप देखोगे तो दोनों ही हमारा करोड़ और लाख, ये दोनों वर्ड कहाँ यूज होता है? इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में हम यूज करते हैं, इंटरनेशनल में नहीं. और नन ऑफ दीज आंसर में नहीं आया. ऐसा ज़रूरी नहीं है कि नन ऑफ दीज नहीं आएगा, आ भी सकता है. अगर हमारा आंसर वो नहीं रहा तो नन ऑफ दीज हम सेलेक्ट कर सकते हैं. बट आजकल क्या हुआ है ना कि नन ऑफ दीज और ऑल ऑफ दीज इस तरह के ऑप्शंस को अवॉइड करने के लिए कहा गया है. देखते हैं ये ओलंपियाड वाले अवॉइड करते हैं या नहीं, बिकॉज स्कूल के एग्जामिनेशंस में मना किया गया है कि हम नन ऑफ दीज ऑल ऑफ दीज ये ऑप्शंस यूज़ नहीं करेंगे. प्रॉपर एक ऑप्शन होना चाहिए, नंबर होना चाहिए या कोई भी वर्ड होना चाहिए ऑप्शन में. लेट्स मूव टू नंबर 10. द डिफरेंस बिटवीन द स्मॉलेस्ट 3-डिजिट नंबर एंड द ग्रेटेस्ट 2-डिजिट नंबर. देखो स्मॉलेस्ट 3-डिजिट नंबर क्या है? 100. स्मॉलेस्ट 3-डिजिट नंबर, ग्रेटेस्ट 2-डिजिट नंबर, इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर आएगा 1. और 1 को रोमन में लिखा जाता है आई, दैट इज ए. द नेक्स्ट वन, क्वेश्चन 11. अ मशीन प्रोड्यूसेस 2825 स्क्रूज इन अ डे. विच ऑफ द फॉलोइंग इज द बेस्ट एस्टिमेट नंबर ऑफ स्क्रूज टू द नियरेस्ट 1000. नियरेस्ट 1000 में करना है 282. क्या हो रहा है, इसको हाफ ही लिखा रहा है. 2825 को अगर हम नियरेस्ट 1000 में करेंगे, लुक एट द नेक्स्ट डिजिट विच इज 8, तो ये हमारा हो जाएगा 3000, दैट इज 3000, ऑप्शन सी. एस्टिमेशन अगर आपको आता है तो ये बहुत ईजी लगेगा, फटाफट ऐसे चुटकियों में एस्टिमेशन हो जाता है. क्वेश्चन 12 सेज 31,55,32,800 इन न्यूमरल इज रिटन एज 31,55,32,800. ये तो ऑप्शन ए ही मुझे दिख रहा है, ये ऑप्शन ए यहाँ पर सही ऑप्शन होना है, है ना? 1, 10, 100, 1,000, 10,000, 10,000,000, 10,000,000, 10,000,000. यस, ऑप्शन ए इज करेक्ट. 13 नंबर सेज आइडेंटिफाई द प्लेस वैल्यू. अरे प्लेस वैल्यू को आइडेंटिफाई करो. 1, 10, 100, 1,000, 1,000s. 3 का क्या है प्लेस वैल्यू? 1,000s क्या है, उसकी प्लेस 1,000 की है प्लेस वैल्यू. प्लेस 1,000 की है, प्लेस वैल्यू उसका 3,000 है, इजंट इट, विच मेक लॉजिक. चलो 14, जैसा ऑप्शंस होगा उसके हिसाब से हम आंसर करेंगे भाई. प्लेस वैल्यू ऑफ अ डिजिट डिक्रीजेस बाय डैश टाइम्स एज इट मूव फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. लेफ्ट से राइट की तरफ, लेफ्ट से राइट की तरफ जब जाएगा नंबर तो क्या होगा? द वैल्यू गेट डिक्रीजेस बाय 1/10. इट गेट डिक्रीजेस. द असेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग ऑर्डर वो भी बड़ा ही सिंपल सा नंबर दिया हुआ है यार, ये क्या कर दिया इसने. ये है 20, दिस इज 36 and 5. असेंडिंग ऑर्डर क्या होगा? 5, 20 and 36. सी 5, 20 and 36. चलो 15 क्वेश्चंस तो बड़े आराम से हो गए. 16वें पे आते हैं. मिलियन पीरियड कंसिस्ट ऑफ 3 places. यस, डेफिनेटली 3 places होती हैं मिलियंस में. क्या क्या होती हैं? एक होता है मिलियन, एक होता है 10 millions और एक होता है 100 million, दैट इज MTMHM. मिलियंस, 10 millions, 100 millions. चलो, रघु इज 21 years old एंड कविता इज 72 years old. सम ऑफ देयर एजेस इन नंबर, नंबर सम ऑफ देयर एजेस, सम ऑफ देयर एजेस विल बी 21 + 72 विल बी 93. तो 93 को हम रोमन में कैसे लिखते हैं? एक्स एक्स क्यों लिख रही हूँ मैं,
90 will be CX. XC. C 100 होता है तो XC is 90 और 1, 2, 3. ऑप्शन बी. सी आई एम ऑल्सो गेटिंग कन्फ्यूज. इट हैपन्स जब न्यूमरल जो हमारा हिंदू अरबिक नंबर है उसको जब हम कन्वर्ट करते हैं रोमन में वी नीड टू बी वेरी फोकस्ड. अदरवाइज यही होता है. जैसे अभी मैं एक्सी लिखने जा रही थी, अगर हम एक्सी वाला ऑप्शन चूज करते तो डेफिनेटली हम गलत हो जाते वहाँ पर. तो एक्सी नहीं, सी एक्स वाला, सॉरी सी एक्स वाला मैं लिख रही थी सी एक्स करके, बट सी एक्स तो है नहीं. एक्स सी 100 में से हमने 10 को निकाल दिया लेफ्ट में. अगर आप उसके लेफ्ट में नंबर को लिख रहे हैं दैट मीन्स कि वो सब्ट्रैक्ट हो रहा है. 100 में से 10 सब्ट्रैक्ट हो गया मतलब 90 और 3 हमने ऐड किया उसमें तो 93. बी ऑप्शन. 18 नंबर द नंबर नेम ऑफ दिस नंबर इन इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन. तो सबसे पहले हमारा काम क्या है कि हम उसमें कॉमा लगा दें. कॉमा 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 क्या हो गया 90 करोड़ 8 लाख. ढूंढो भाई 90 करोड़ 8 लाख. यहाँ तो 80 लाख दिख रहा है. 90 करोड़ 8 लाख एंड 7 नहीं गलत है. 90 करोड़ 8 लाख एंड 700 यस ऑप्शन ए. आई एम गेटिंग ऑप्शन ए एज द करेक्ट आंसर इजंट इट. ऑप्शन ए चलो ठीक है. अगर आपको भी ऑप्शन ए आया है तो लाइक कर देना. एस्टिमेट द डिफरेंस ऑफ दिस टू नंबर बाय राउंडिंग ऑफ ईच टू द नियरेस्ट डिफरेंस ऑफ दिस टू नंबर बाय राउंडिंग ऑफ ईच नंबर टू द नियरेस्ट. अच्छा पहले राउंड ऑफ कर लेते हैं और उसके बाद में सब्ट्रैक्ट करते हैं टू द नियरेस्ट 100. 100 में अगर हम उसको राउंड ऑफ करेंगे तो क्या हो जाएगा 15900. नेक्स्ट है 100 को राउंड ऑफ करने के लिए कहा गया है 7900 और इनका डिफरेंस निकालने के लिए कहा है तो 0 0 0. 15 में से 7 गया तो 8 7 15 होता है तो 8000. ऑप्शन डी 8000. ये पेन ना मेरी चलती नहीं कभी कभी. 8000 इज द आंसर. गॉट इट. राउंड ऑफ ईच नंबर तो दोनों नंबर को हमने एक एक करके राउंड ऑफ किया और उनका डिफरेंस निकाला. फाइंड द डिफरेंस एंड राउंड ऑफ द बोला जाएगा कि सब्ट्रैक्ट द नंबर एंड राउंड ऑफ द डिफरेंस. तो फिर हम सब्ट्रैक्ट कर लेंगे भाई, फिर उसके बाद में जो डिफरेंस हमारा आएगा तो उसको हम राउंड ऑफ करेंगे जैसा कहा जाएगा एज पर द क्वेश्चन वी हैव टू डू. नंबर 20 इसको मैं ऑफ कर ही देती हूँ, इसका बाद में करेंगे हम शट डाउन एनीवे. सो क्वेश्चन 21 द पॉपुलेशन ऑफ अ टाउन इज गिवन इन नंबर. इफ द नंबर ऑफ फीमेल इज ऑल्सो गिवन देन फाइंड द नंबर ऑफ मेल्स इन केस. इस केस में क्या करना है हमें, जो टोटल पॉपुलेशन है हमारी, टोटल पॉपुलेशन देखो मैं बहुत ज़्यादा लिख क्यों नहीं रही हूँ वर्ड्स में, इट इज़ बिकॉज अगर आप लिखने में अपना ज़्यादा टाइम वेस्ट करोगे टोटल पॉपुलेशन दिस एंड दैट तो होगा क्या ना कि हमारे पास टाइम नहीं होगा कैलकुलेशन के लिए. और ये तो हमारा भाई कैलकुलेशन वाला ही है ना कि हमें कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट करके हमें आंसर दिखाना है. सब्ट्रैक्ट करो ये दोनों नंबर को और बताओ मुझे क्या आ रहा है. बताओ मुझे चलो ऑप्शन क्या ऑप्शन आ रहा है इसको कमेंट में करो. कमेंट में क्विकली सब्ट्रैक्ट द नंबर एंड कमेंट कि नंबर ऑफ मेल्स क्या आ रहे हैं. व्हाट ऑप्शन सी. आर यू गेटिंग ऑप्शन सी. मूव टू द नेक्स्ट वन. जतिन डिपॉजिटेड सम अमाउंट इन हिज बैंक ऑन ट्यूसडे एंड विथड्रॉ सम अमाउंट ऑन वेंसडे. अच्छा कुछ उसने डिपॉजिट किया, लिख लेते हैं उसने डिपॉजिट किया 3 5 6 7 3 और फिर उसने विथड्रॉ भी कर लिया. विथड्रॉ
back. Let's continue. If you subtract the number, what are you going to get? 5, 0, 1, 2 and 3. ये अमाउंट उसका बचा हुआ है. उसके बाद ही अगेन डिपॉजिटेड सम अमाउंट ऑन फ्राइडे. कुछ और उसने डिपॉजिट किया. इसमें तो नीचे जगह नहीं बच रही मेरे पास. यहाँ फिर लिखना पड़ेगा. इसमें फिर 2, 4, 1, 1, 3 ऐड किया गया. 8, 1, 2, 6, 5, 5, 6, 2, 1, 8, 5, 6, 2, 1, 8 ऑप्शन ए मुझे मिल रहा है. ऑप्शन ए, इतना अमाउंट ऑन सैटरडे उनके अकाउंट में है, जतिन के अकाउंट में है. ठीक है. 23, द डिस्टेंस बिटवीन आकाश स्कूल एंड हिज होम इज 2 किलोमीटर 385 meters. ओके. एवरी डे ही वॉक्स टू एंड फ्रॉम द स्कूल. वो जाता है और आता है. एक तरफ का डिस्टेंस बताया गया है. आना जाना यानी दो बार कैलकुलेशन करना है. कैलकुलेट द टोटल डिस्टेंस कवर्ड बाई हिम फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे. मंडे टू फ्राइडे कितने दिन हो जाते हैं? लेट मी राइट ईच एंड एवरीथिंग. मंडे टू फ्राइडे होते हैं 5 days. 5 days में वो 10 बार आ रहा है, 5 बार जा रहा है, 5 बार आ रहा है, यानी कि 10 calculations हो गए. तो 2 किलोमीटर 2.385 है ना, इतना डिस्टेंस है. 2.385 किलोमीटर का डिस्टेंस है. ये 10 बार अगर हम करते हैं, 10 times multiplied with 10, तो क्या होगा? डेसिमल शिफ्ट हो जाएगा. डेसिमल विड गेट शिफ्टेड टू राइट साइड. 23.85 और आगे 0 लगा लो. दिस मैनी, तो ये क्या हो गया? 23 किलोमीटर 850 meter. दैट इज ऑप्शन बी. ऑप्शन बी सेलेक्ट हो जाओ. ठीक है, समझ गए कैसे किया गया. स्कूल जा रहा है, स्कूल से आ रहा है. मंडे से फ्राइडे 5 days हो गए. सो 5 days के लिए वो स्कूल पास गया और फिर वो वापस आया भी, यानी 10 बार वो चला है, डिस्टेंस कवर किया गया. तो 10 से मल्टीप्लाई किया. जब हम 10 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो डेसिमल शिफ्ट हो जाएगा राइट हैंड साइड. ये चीज़ें तो हमने 5 में ही पढ़ी हुई हैं. शिफ्टिंग ऑफ डेसिमल व्हेन यू मल्टीप्लाई द नंबर और व्हेन यू डिवाइड द नंबर बाय 10, द डेसिमल गेट शिफ्टेड टू लेफ्ट हैंड साइड. चलो, अब ये है कि 950 क्रैंक केसेस आर मैन्युफैक्चर्ड एवरी डे इन अ फैक्ट्री. हाउ मेनी सच केसेस, केस यानी कि डब्बा होता है, विच विल बी मैन्युफैक्चर्ड ऑल टुगेदर इन द मंथ ऑफ अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर. अज्यूम दैट द फैक्ट्री वर्क्स ऑन ऑल डेज इन द 3 month. तो 3 month के सारे दिन काम करता है, एक भी दिन रेस्ट नहीं है. तो नंबर ऑफ डेज पहले तो हमें कैलकुलेट कर लेना होगा. क्या हो गया भाई इसे? हाँ, अक्टूबर में होंगे 31 days और नवंबर में होंगे 30 days. अगेन दिसंबर में होंगे 31 days. तो टोटल हो गए 92 days. 92 days में 92 से मल्टीप्लाई करो. सी व्हाट यू आर गेटिंग. जो भी तुम्हारा आंसर है दैट इज़ द आंसर. मल्टीप्लाई एंड सी. मल्टीप्लीकेशन, एडिशन और सब्ट्रैक्शन, ये तीनों चीज़ें और इंक्लूडिंग डिविजन, ये जो 4 basic operations है, ऑल दिस 4 basic operations शुड बी एक्सपर्टाइज इन ऑल दिस. इनमें से कोई ऐसा ऑपरेशन ऐसा नहीं होना चाहिए जिसमें आपको बहुत टाइम लग रहा है. इट शुड नॉट बी टाइम टेकिंग फॉर यू. अगर ऑपरेशन करने में ही आप टाइम लगा लोगे तो फिर सॉल्व कैसे करोगे? सॉल्व भी करना है, सर्कल को डार्किन भी करना है, इजंट इट? और उसके लिए फिक्स टाइम होता है. एंड यू हैव सो मेनी क्वेश्चंस. ज़रूरी नहीं है कि और क्वेश्चंस ऐसा भी नहीं, अभी हम जो क्वेश्चंस कर रहे हैं दैट बिलोंग्स टू ऑल सिंगल चैप्टर, इजंट इट? तो सिंगल चैप्टर का है तो हमारा पूरा माइंडसेट बना हुआ है कि अरे ये तो एक ही चैप्टर का क्वेश्चन है और फटाफट धड़ाधड़ होते रहते हैं. बट क्वेश्चन पेपर में क्या होता है ना कि ऑल सॉर्ट ऑफ क्वेश्चन विल बी देयर, पूरा मिक्स्ड रहेगा और फिर टाइम लगता है हमें पढ़ने में, समझने में, डील करने में. फिर हम याद करेंगे कि हम कौन सा वाला कॉन्सेप्ट यहाँ लगाने वाले हैं,
वॉट विल बी द बेटर वन, इजेंट इट? और उसमें टाइम लग जाता है. इसीलिए हमें ये जो हमारे फोर बेसिक ऑप्शन है इसमें बिल्कुल ही एक्सपर्ट हो जाना है. लेट अस मूव टू द नेक्स्ट वन. 25. सुमन डिड अ मल्टीप्लीकेशन सम ऑफ 104. टॉर्च लेकर आना बेटा रूम से. 104 इंटू 25 एंड गॉट द आंसर. शी सडनली रियलाइज दैट द क्वेश्चन रिटन ऑन द ब्लैक बोर्ड वॉज 104 इंटू 52. वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन हर आंसर एंड द रिक्वायर्ड आंसर? ओके, वॉट शी डिड, शी कॉपीड द क्वेश्चन रॉन्ग. जो हम बच्चे अक्सर करते हैं नहीं, यू पीपल ऑलवेज डू. वेन आई चेक द कॉपीज आई कम अक्रॉस की क्वेश्चन ही रॉन्ग कॉपी किया हुआ है. आंसर सही बनाया लेकिन क्वेश्चन रॉन्ग कॉपी किया है. इन दैट केस योर मार्क्स आर डिडक्टेड, क्योंकि क्वेश्चन वो था ही नहीं जो तुमने लिखा है. सो इन दैट केस वॉट कैन बी डन, द क्वेश्चन इज 104 इंटू 25. क्या किया सुमन ने, किया है ये सुमन, तो सुमन का क्या आंसर आया? तो सुमन का आंसर आया है 2600. लेकिन करना था ये वाला 52, करना था 52. आंसर आना चाहिए था 5408. तो इसका डिफरेंस क्या है? अगर हम इनका डिफरेंस निकाल लें तो डिफरेंस विल बी 8 0 8 and 2 2 8 0 8 2 8 0 8. ऑप्शन बी दैट इज द करेक्ट वन. सो नंबर 26 इज फिल इन द ब्लैंक्स द नंबर, दिस नंबर कहाँ गया? 26. This number is rounded off to the nearest thousand. Nearest thousand round off कर लिया तो 826000. Estimate the product of this two. 4023. This is going to take time. 4023 into 198. आप इसको distributive property से कर लेना. 198 को 100 माइनस 2 करके मल्टीप्लाई कर लोगे तो जल्दी कैलकुलेशन हो जाएगा. The answer will be the estimated product. Number आ रहा है हमारा, अरे आ जाओ, 796554. अगर हम estimated इसका product लिखते हैं तो let it be 2345. Yeah, this number. और ये है सी, मतलब 131 इज रिटन एज 131. टेल मी विच ऑप्शन इज करेक्ट हियर. ऑप्शन नंबर बी, फर्स्ट पी क्यू आर, ऑप्शन बी हमें मिल गया. Here the difference between the place values of 8 in the greatest, the difference between the place values of 8 in the greatest and the smallest 4 digit number formed by using 3805, each digit use only once. The difference between the greatest place value, between the place value of 8 in the greatest and smallest 4 digit number. Achha, pehle greatest number bana lo. Greatest number will be 8530 and the smallest number will be 3058. इसमें इसका वैल्यू क्या है? 8000 माइनस 8, 7992. ऑप्शन सी. कुछ कैलकुलेशंस हम माइंड में ही करेंगे, इतने इजी कैलकुलेशन से तो क्या इसमें बेकार पेंसिल घिसना है. क्वेश्चन 28 में हम पहुंच गए, रेस्ट ओनली टू क्वेश्चंस आर लेफ्ट विद अस. द वीडियो इज लिटिल लेंदी, ऑब्वियसली 30 मिनट से ज़्यादा अगर मैं धीरे धीरे करती तो मुझे लगता शायद एक घंटा हो जाता. इट इज़ बिकॉज आई स्पीक वेरी फास्ट और कुछ नॉनसेंस बातें इस बीच में नहीं हैं, कोई प्रमोशन नहीं है, कुछ नहीं है, तो वीडियो थोड़ा जल्दी जा रहा है. स्टेट ट्रू फॉल्स, ट्रू
T for true and F for false. राउंडिंग ऑफ 2560 टू द नियरेस्ट 1000, अगर हम नियरेस्ट 1000 में इसको राउंड ऑफ करें 2560 को, तो तुम्हें लगता है कि 2000 आएगा? नहीं, 3000 होना चाहिए था. दैट मीन्स दिस इज फॉल्स. फर्स्ट वाला फॉल्स है, यानी ए गलत, सी भी गलत. पहला आंसर फॉल्स है. द प्लेस वैल्यू ऑफ 9 इज 90 करोड़. लेट अस पुट द कॉमा. 90 करोड़ का मतलब है कि इसको इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन से देखा गया है, तो 90 करोड़, यस ट्रू. पहला आंसर फॉल्स, दूसरा आंसर ट्रू. मिल गया हमें आंसर. पहला आंसर फॉल्स, दूसरा आंसर ट्रू, ऑप्शन नंबर डी. एफ टी और आगे देख लेना है. तो 1 लाख इज इक्वल्स टू 100,000, नहीं, 1 लाख इज इक्वल्स टू 100,000 होता है, ये फॉल्स है. तो एफ टी एफ हमें मिल गया, तो हो ही गया है ऑप्शन डी, और आगे करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है. जहाँ आंसर मिल गया वहाँ छोड़ देंगे और क्यों आगे बढ़ेंगे, बेकार, वहाँ क्यों टाइम लॉस करना है. दूसरे क्वेश्चन पे चलेंगे, दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे. अगर कहीं डाउट होता है तो ही आपको चारों सॉल्व करके देखना है और फिर चेक करना है कि क्या सही है क्या गलत है. क्वेश्चन 29 इज, इफ़ अ न्यू नंबर इज फॉर्म्ड बाई इंटरचेंजिंग द टेंस एंड द 1000 प्लेस डिजिट. अच्छा, न्यू नंबर फॉर्म्ड, न्यू नंबर फॉर्म्ड, क्या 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 चेंज करना है? चेंज टेंस और थाउजेंड्स, टेंस और थाउजेंड को इंटरचेंज करो. इंटरचेंज करेंगे तो 2787, क्या है रिलेशन इनका, कि ये बड़ा है, दिस इज ग्रेटर. न्यू नंबर इज ग्रेटर, नहीं नहीं, न्यू नंबर इज स्मॉलर, यस न्यू नंबर इज स्मॉलर, द ओरिजिनल नंबर इज ग्रेटर. 29. The last question of the series of chapter 1, knowing our numbers, match the following. 100 crore is equals to, 100 crore is equals to, करके देख लो. Ones, tens, 100, 1000, 10,000. अब आएगा यहाँ चेंज, लैक, 100,000, 10 लाख, यहाँ पर आएगा मिलियन. लैक 10 लाख, करोड़ इसमें आएगा 10 मिलियन. इसके बाद आएगा 10 करोड़ और यहाँ पर आएगा 100 मिलियन. यस, अब क्या कहा गया है कि 100, अगर 100 करोड़ होगा, 100 करोड़ होगा, तो इसके बाद यहाँ आ जाएगा 1 बिलियन. आई क्यों लिख दिया मैंने, कंफ्यूजन हो जाएगी ना. बिलियन, बिलियन, 100 करोड़ विल बी 1 बिलियन. आर, 1 का R, और 10 लाख इज इक्वल्स टू, 10 लाख इज इक्वल्स टू मिलियन. 10 लाख इज 1 मिलियन, मतलब 2 का S, 2S. 100,000, 100,000 इज इक्वल्स टू 1 लाख. देखो, 100,000 इज इक्वल्स टू 1 लाख, इज इक्वल्स टू 1 लाख. अगर इस तरह का आप चार्ट बना लोगे ना, इंडियन और इंटरनेशनल वाला, तो ये बहुत आसान हो जाता है. आई हैव टॉट माई चिल्ड्रन इन क्लास फाइव में ये रिलेशन एक बार सिखा दिया ना, तो उसके बाद क्या ये फिल इन द ब्लैंक्स में क्वेश्चन आ जाए, मैच द फॉलोइंग और ट्रू फॉल्स, इट बिकम्स वेरी इजी टू सॉल्व. अब हम देखते हैं कि क्या मिल रहा है हमें, विच ऑप्शन आर वी गेटिंग. 1R 2S, 1R 2S, ऐसे दो ऑप्शन है, ये दोनों को काट दो. स्ट्राइक ऑफ ए, स्ट्राइक ऑफ डी. 1R 2S, 3 का मिला है क्यू. 1R 2S 3Q, 1R 2S 3Q, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इज करेक्ट. सो दिस वॉज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर. Thank you everyone. Thank you for watching. Like, share, subscribe and stay connected with me. Bye-bye. Have a great time.